हेलो फ्रेंड्स, दराज की तरफ से मैंने एक ट्राईपोड स्टैंड मंगवाया है 3110। और देखते हैं इसके अंदर सामान बिल्कुल ठीक है यानी, क्योंकि पैकेजिंग तो इतनी अच्छी खास नहीं है। बॉक्स भी थोड़ा सा साइड से कर्व हुआ है। अंदर का सामान ज़्यादा ज़रूरी है, वो देख लेते हैं उसमें बिल्कुल ठीक है कि नहीं। और जी ये बिल्कुल ठीक है, वेल है अंदर से, और क्वालिटी भी बिल्कुल ठीक है। ओके।